स्वाहा अग्नि देवी समर्पयामि। पावाग्नि नमः। चंडी चंदन लगा दी चंदन खंडनम दिव्यम मनोहरम चंदनम प्रतिग्रह कामः चंदनम समर्पयामि एकात्मनि जलम समर्पयामि। फूल चढ़ा दीजिए पुष्पम समर्पयामि। फूल फूल के बाद अक्षत छोड़ दीजिए अक्षत समर्पयामि। अक्षत उपरांत है वस्त्र छोड़ दीजिए इसी का सूत्र ले लो वस्त्र छोड़ दीजिए। अबे भैया बजे है तेरा दान करिए कि नारायण भगवान का ध्यान करते हुए आहुति देना है। घी रखो है ना तो आप प्रधान घी के दे कटोरी ये चम्मच ले लो। अब कोई रखी नहीं चम्मच कम है चम्मच है नहीं चम्मच हती चम्मच अब तो हती